हाटमपू एक ही फोटो से तुम्हारे सारे कीड़े पार निकाल दिए ना ऐसे कीड़े निकालने जानते हैं हम तुम गलत पंगा लेते हो अपने बाप से कलियर कट और बिल्कुल सीधा बोल रहे हैं तुम जितने बार पंगा लोगे ना उतने ही बार तुम्हारे कीड़े पार निकाल के रखूंगा उतने ही बार क्या सोच रहे थे अकेला जाट रेजिमेंट से नहीं हूं मैं मैंने सिख रेजिमेंट में भी नौकरी की है सिख रेजिमेंट में भी की है साथ में रहे हैं भाई है वैसे भी हमारा तो डीएनए एक हमारा खून एक है जब तुम्हारे को मुसीबत पड़ती है तो तुम्हारे को सिख रेजिमेंट और जाट रेजिमेंट याद आ जाती है बड़े कमाल की बात है अगर वही सिख रेजिमेंट और जाट रेजिमेंट अपनी बात करते तो कोई आतंकवादी कोई देशद्रोही तो कोई खालिस्तानी हो जाता क्यों कीड़ो तुम्हारे कीड़े निकाले ना बाहर अभी तो और निकाल लेंगे एक फोटो क्या डाल जातिवादी कीड़े बाहर निकला है तुम्हारे ये समय नहीं है ऐसी बात कौन सा समय बे कौन सा समय क्या चलाया जा रहा है यहां पे थोड़ा इसके बारे में बताना मेरे को इसके बारे में क्या कहोगे मुस्कुराते रक्षा मंत्री खिलखिलाड़े तीनों सेना के चीफ पाकिस्तान को मिसाइल से तेज चुपेगी तस्वीर मतलब मुस्कुराने से तस्वीर चुप जाएगी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने शुक्रवार को रक्षा मंत्रालय में अहम मीटिंग की इस बैठक में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान तीनों सेनाओं के प्रमुख वायु सेना प्रमुख एयर चीफ मार्शल ए पी सिंह थल सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी और नौसेना प्रमुख एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी रहे बैठक में रक्षा सचिव आर के सिंह भी मौजूद रहे खास बात यह रही तस्वीर मुस्कुराती और बेहद रिलैक्सिंग लगी बड़ी अच्छी बात है मुस्कुराना बड़ी है। एक जिंदगी की बहुत अच्छी पहल होती है ये भांडमडिया क्या दिखाती है डाडी से डर गया पाकिस्तान एक फैकेन्द्र नाथ डाडी बढ़ा लेता है उसे पाकिस्तान डर जाता है अब ढकड़ो कब तीनों सेनाओं का, तीनो सेनाओ का प्रमुख कौन होता है तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है ढक्नों आज सवालों के जवाब देना होता है पता तुम्हारे को राष्ट्रपति होता है अभी तक राष्ट्रपति का कोई फोटो आया तीनों सेना प्रमुखों के साथ एक भी फोटो दिखाओ मेरे को आज तुम्हारे को चैलेंज करता हूं मैं है कोई फोटो कभी फेंकू नाथ कभी टकलू नाथ कभी कोई मकलू नाथ कभी कोई नाथ ये नाथों के फोटो दिए जा रहे हैं क्या समझे इस चीज को क्या स... और हाँ ऑपरेशन सिंदूर से सबसे ज्यादा नुकसान किसका होया पाकिस्तान का होया या इंडिया का होया बताओ मेरे को बताओ तुम इतने ज्यादा समझदार हो तो एक फोटो क्या डाले तुम्हारी तकलीफे बार आ गई फोटो आप लोगों को देखना है क्या फोटो वैसे डीपी भी लगाएंगे फोटो और वैसे अगर आप देखना चाहो तो फोटो आपको दिखा भी देंगे दिखाएंगे वो फोटो सिख रेजिमेंट के साथ भी रहा हूं मैं बीहार रेजिमेंट के साथ भी मद्रास रेजिमेंट के साथ भी अर्टली के साथ भी आर्मड के साथ भी मैं सभी के साथ रहा हूं मैं तो तुम्हारा क्या बे ये तुम्हारा फैकूनाथ फौज की ड्रेस पहन के चल देता है इसको कोई अधिकार है क्या अधिकार है इस देश के अंदर कोई रिक्शा चलाने वाला भी फौज की ड्रेस पहन के बोल देता उसको भी तुम लेते हो। ये है अगर कोई असली फौजी बोल दे सबूत दे तू फौजी नहीं है तुम्हारे को सबूत दूंगा क्या मैं दो कोड़ी के ओर दो बाबाओं की पैदाइश हो तुम तुम्हारे को सबूत दूंगा मैं अब तुम्हारी लंका लगाऊंगा पूरे तरीके से पूरा मत सुनना नहीं तो तुम्हारी लंका पता नहीं कहाँ कहाँ से लगेगी और हाँ अगर वो फोटो दे फोटो तो दिखाएंगे दिखाएंगे तुम्हारे को फोटो दिखाना तो बहुत ही जरूरी हो गया है अब थोड़ा सुनो ये बात हम नहीं कह रहे हैं पहले बता रहे हैं ये बात हमने नहीं कही है तुम्हारी भांड ने कही है कि पाकिस्तान से ज्यादा नुकसान इंडिया का ऑपरेशन सिंदूर से अब इस मंडिया के दलालों को पकड़ो तुम इन दलालों को पकड़ो और पूछो कैसे नुकसान ज्यादा नुकसान तो तुमने पाकिस्तान का ज्यादा किया था तुम्हारा नुकसान कैसे ज्यादा हो गया थोड़ा सच बोल दो इस देश के अंदर देश द्रोही आतंकवादी बतंकवादी खालिस्तानी फलाना दिमकाना शुरू हो जाते हैं ये दो कोड़ी के अंधभगत दो कोड़ी के ये इससे ज्यादा इनकी औकात भी नहीं है औकात है ही नहीं इनकी इससे ज्यादा और औकात कभी इनकी बनेगी भी नहीं ये भी गारंटी है ये दो कोड़ी के थे हैं और रहेंगे नीचे जा सकते ऊपर नहीं आएंगे पहले तो आपने एक बार ये फोटो देखना देखो ये फोटो कमी थी क्या कोई फोटो में कोई कमी थी फोटो में तुम्हारे को मिर्ची लग गई मिर्च अरे जब सेना में नौकरी की है तो फोटो डाल लेंगे तुम्हारे को तकलीफ क्यों है ढक्कन और ये थोड़ा सुनना ये अरे यार ये तो तुम सुनोगे तो तुम्हारी तकलीफ ज्यादा हो जाएगी ठीक है ना ये तो तुम सुनना मत ये तुम्हारे लायक चीज़ नहीं है नहीं तो तुम है न पता नहीं कहाँ तुम स्ट्रेस में आ जाओगे कहाँ स्ट्रेस में आ जाओगे फोटो ऑपरेशन सिंदूर किया किसने सेना ने फोटो किसके के के योगी के किसे टकले पकले कदे किसी के क्यों भाई अगर सेना कोई ऑपरेशन करती है ना तो तीनों सेनाओं का अध्यक्ष राष्ट्रपति होता राष्ट्रपति के फोटो लगाओ चलेगा अध्यक्ष हैं वो वो कर सकते हैं लेकिन देश में क्या चल रहा है इनको पता ही नहीं ठठेरों को बोलना क्या करना क्या करना है भारतीय सेना के के तीनों अंगों की तरफ से साल के बाद पहली बार ऐसा मौका था जब एक साथ ऑपरेशन सिंदूर चलाकर पाकिस्तान की सारी एकड़ी निकाल दी उसके नौ आतंकी ठिकानों पर अटैक कर पहलगाम हमले का ऐसा करारा जवाब दिया जिसकी उसने उम्मीद नहीं की होगी पूरा सुनना पहले बता रहा हूं मैं ऑपरेशन सिंदूर के बाद जहां एक तरफ बुधवार को भारतीय तो गिरावट देखने को मिली छह फीसदी नोट करते जाना तुम हालांकि खास बात यह रही इस ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान के मुकाबले भारतीय रुपए में ज्यादा गिरावट आई देखने को मिली डॉलर के मुकाबले बुधवार को भारतीय रुपया पैंतालीस पैसे टूट गया जबकि पाकिस्तान रुपए की बात करें तो उसके डॉलर के मुकाबले सिर्फ तेरह पैसे की कमी ही गिरावट आई बुधवार को रुपये पैंतालीस पैसे की गिरावट के साथ चौरासी पॉइंट अस्सी पर बंद मुद्रा विनियम बाजार में रुपया चौरासी पॉइंट पैंसठ पर खुला और डॉलर के मुकाबले चौरासी पॉइंट सैंतालीस के दिन के उच्चतम स्तर चौरासी पॉइंट तिरानवे के निचले स्तर के बीच घूमता रहा कारोबार के अंत में रुपया चौरासी प्रति डॉलर पर बंद हुआ जो अपने पिछले बंद स्तर से बयालीस पैसे की गिरावट है मंगलवार को रुपया पांच पैसे गिरावट के साथ चौरासी पॉइंट पैतीस प्रति डॉलर था अब ये बताओ पाकिस्तान के तो सिर्फ छह पैसे गिरे हमारे पैंतालीस गिरे नुकसान किसका ज्यादा होया और ये तो अभी शुरुआत हुई है तुम ये खत्म हो गए ना, ना ना ये शुरुआत हुई है अभी स्टेप बाय स्टेप स्टेप बाय स्टेप चलेगा सब कुछ और फिर बताएंगे जी हमारा तो बहुत ज्यादा नुकसान हो गया हमारी तो लंका लग गई अब जिसको देश संभालना हो देश संभालो जिसको जीना है जियो जिसको जहां जाना है जाओ ये लास्ट में बोल लेंगे ये ये बोल रहे महाभारत वाला युद्ध होगा आगे झींगा लाला उर्र अपने वाली पा आगे ना भाले तीर तलवार से लड़ोगे तुम फिर ये राफेल किस लिए ले लेके आए थे महाभारत वाला युद्ध करोगे तो है सोचने वाली बात है पता है मूर्खों की तरह जोबियों की तरह चलते रहते बस जो पापा ने बोला पापा दूसरे देशों की वार रुकवा देता एक है एक फोन कॉल पर और खुद का रुकवाया नहीं जा रहा बड़े कमाल की बात है ना मंडियों के दलालो सबको मूर्ख समझते हो क्या जो तुम चलाओगे वही सब चलेगा ये देखो इस्लामाबाद बर्बाद कराची पर सेना घुस गई और ऐसे वो ठेरे वो आ जाते अबे तेरे को तेरी माँ ने तेरा नाम मेजर दिया था क्या गोबर तेरी माँ ने मेजर नाम रखा होगा तेरा और लोगों ने सोच लिया तू सच का मेजर है कभी सामने मिलना तेरे से दो ही सवाल करूंगा सेना के बारे में अगर तू एक का भी जवाब देगा तो मैं मान जाऊंगा तू सेना में मैं छोड़ तो मैं तेरे को एक सवाल का भी जवाब देगा ना तो मान लूंगा हाँ भाई तू होगा सेना चलो तो लांगरी तो होगा कम से कम में। लांगरी को भी तेरे से ज्यादा पता होगा और बोल ये चमचागिरी चाटु कारिता ये सब नहीं होता ये देश को बर्बाद करने वाली चीजें होती है देश को बर्बाद करने वाली और तुम बर्बाद कर रहे हो तुम्हारा टारगेट पंजाब है दो के लिए सिमरजीत मानने इसलिए तो बोलिया था बोला अगर टारगेट पंजाब और पंजाब में बीजेपी आ गई भाई हम तो पाकिस्तान चले जाएंगे सिमरनजीत मान ने बोलिया हमने नहीं बोलिया है वीडियो दिखा सकते हैं वीडियो चल रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर जाके देख लो जाके देख लो आंखें खोल लो भाई पंजाब वालों हरियाणा वालों की तो बंद है हमारे को पता इतना इनकी तो बंद ही रहेंगी क्योंकि पता ज्यादातर पार्टियां क्या है देशभक्ति के रंग बरंग अब संविधान भी चेंज होगा याद रखना इस चीज को आज बता रहे हैं तुम्हारे आग काम आएगी संविधान चेंज होने वाला है और होगा वो क्योंकि सबके अंदर देशभक्ति का जुनून है आप लोग को क्या राय है इसके बारे में आप अपनी राय रखना किरायेगा इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक फौजी यूट्यूब चैनल बात आकर सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंख को वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह